और अचानक से मुझे लगा कि एक कुछ एक्सप्लोड हुआ है। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई एम प्रिया। आई एम रवि। तो आज का जो मैंने व्लॉग अभी बनाया है, ये स्पेशली आज व्लॉग एक्चुअली आने वाला नहीं था, बट मैंने पर्पसफुली बनाया है। जो व्लॉग के स्टार्टिंग में जो फुटेज देखा है, तो यहाँ पे बैंगलोर में कुछ ऐसा हुआ है जिसके बारे में किसी को अभी पता नहीं हो रहा। तो सबसे पहले मैं अपना एक्सपीरियंस आपसे शेयर करती हूँ कि कुछ तो हुआ था, और वो एक्चुअली सिर्फ मैंने फील किया है। तुमने फील किया? हाँ, मैंने भी फील किया। तो इवन रवि ने फील किया। मुझे नहीं लगता है कि मेरी सिस्टर ने फील किया है, बट मैंने फील किया था। मैं अपना एक्सपीरियंस बताती हूँ कि एग्जैक्टली हुआ क्या था। सारे बैंगलोर ने एक्चुअली फील किया। ओके, सारे हाँ। बैंगलोर ने जैसे ही हमें फील हुआ, उसके बाद पूरा मैसेज व्हाट्सएप पे सब जगह आने लगा। डिड यू हियर दैट, डिड यू सी दैट थिंग, हर जगह। इलाका हिल रहा था नाराए वहदत के नारों से, इलाका हिल रहा था नाराए वहदत के नारों से। अपना एक्सपीरियंस बताने जा रही हूँ। तो जैसे मैं टुकू के साथ थी, मैं अपने रूम में थी, और अचानक से मुझे लगा कि एक कुछ एक्सप्लोड हुआ है, और अचानक से मुझे बहुत ही गंदा वाला एक वाइब्रेशन फील हुआ। लगा जैसे पूरी बिल्डिंग जो है वो हिल गई है। तो मुझे बहुत ही अजीब सा फील हुआ, और मैं दौड़ के बालकनी गई कि बालकनी में शायद हो सकता है, क्योंकि कभी कभी क्या होता है कि मेन रोड पे कभी टायर वगैरह ये सब एक्सप्लोड हो जाता है। तो मैं दौड़ के गई कि शायद ऐसा कुछ हुआ है क्या, बट ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। और बहुत सारे लोगों ने इसे फील नहीं किया है, क्योंकि मैं जब बालकनी में आई तो मैं अपने अपार्टमेंट में बाकी बालकनीज में लोगों को नहीं देखी, तो शायद वो लोगों ने फील नहीं किया होगा। मैंने आज तक कभी अर्थक्वेक फील नहीं किया है, बट आज जो मैंने फील किया है, एंड आई वॉज लिटरली हॉरिफाइड एट दैट टाइम कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। आज ऐसा पता चला है कि जो कोस्टल एरियाज ये सब में, लाइक ओडिशा, वेस्ट बंगाल, ये सब में साइक्लोन आ गया है। तो कहीं ना कहीं एक नेगेटिव थॉट्स तो आते ही रहते हैं लोग में। दिन कुछ ना कुछ हुआ जा रहा है। लॉकडाउन अचानक से मुझे भी कुछ नेगेटिव थॉट्स आने लगे कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है, और मेरे दिमाग में यही आया कि कहीं अर्थक्वेक तो नहीं आ गया। और लेकिन वो सिर्फ सेकंड के लिए था, मतलब सिर्फ एक सेकंड, फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स बोल सकते हैं मे बी, और फिर वो चला गया। तुम्हें कैसा फील हुआ? तुम्हें क्या सुनाई दिया? हाउ डिड यू फील? तो लिटरली लगा कि कुछ बड़ा सा बॉम्ब ब्लास्ट हुआ है। फर्स्ट थॉट मेरे दिमाग में है कि बाजू में मिलिट्री ट्रेनिंग सेंटर है। मुझे लगा कुछ कोई एयरक्राफ्ट ये सब क्रैश तो नहीं हो गया। लिटरली वैसा फील हुआ, लाइक धमाका के साथ पूरा वाइब्रेशन। वो तभी होता है जब कोई बॉम्ब ब्लास्ट होता है नियर बाय साइट पे, एलियन अटैक। तो सबसे बड़ा जो सरप्राइजिंग थिंग है वो ये है कि लोगों को अभी तक पता नहीं हुआ। मैं आपको बताती हूँ, ये टाइम था 1 से 1:30 के बीच। सो टुडे इज 28 मई को 1 से 1:30 के बीच में ये ऐसा हुआ है कांड। में एग्जैक्टली टाइम तो मुझे याद नहीं है, बट आप अगर गूगल करोगे तो शायद आपको बहुत सारे न्यूज अभी तक आ चुके हैं, तो आपको शायद वो एग्जैक्ट टाइमिंग भी पता चल जाएगा। लेकिन किसी की तरफ से जो एक कॉन्फर्मेशन आना होता है ऑफिशियल्स के साइड से, वी आर वेटिंग। लेकिन अभी तक ऑलमोस्ट 4 घंटे हो गए हैं, लेकिन अभी तक कुछ वैसा कॉन्फर्मेशन नहीं आया। कुछ लोगों का प्रेडिक्शन था कि अर्थक्वेक आया, बट मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने रिजेक्ट कर दिया क्लेम कि नहीं, ऐसा कोई भी अर्थक्वेक नहीं है। और फिर अगर कोई फाइटर प्लेन साउंड के स्पीड से ज्यादा स्पीड में टेक ऑफ करती है या फ्लाई करती है, तो उस समय जो सोनिक बूम एक्चुअली उसको बोलते हैं, जो नियर बाई बिल्डिंग्स में फील होता है, लाइक वो भी, उसका भी रेडियस काफी लंबा होता है। अप्रोक्सीमेटली 10 किलोमीटर रेडियस में वो बिल्डिंग्स को फील होता है, बिल्डिंग्स पूरे शेक कर जाते हैं। बट HAL ने कंफर्म किया कि ऐसा कुछ भी टेक ऑफ हुआ नहीं है। नहीं, बट कुछ न्यूज में जो मैंने पढ़ा है, गूगल मैंने किया था, तो एक न्यूज चैनल जो थी उसने बताया है कि HAL ने कंफर्म किया है। HAL ने बोला है कि अभी तक आज कोई ऐसा एक्टिविटी नहीं हुआ है। बट सरप्राइजिंगली 6-7 डिफरेंट वो साउथ बैंगलोर के ऊपर वो पेट्रोल कर रही है। तो अभी मैं आपको वो क्लिप दिखाने जा रही हूँ, आप एक बार ये क्लिप देखिए। आप जैसा देख सकते हैं इस क्लिप में, ये बैंगलोर का ही है, जो बैंगलोर साउथ का ही है। देख सकते हो कि बहुत सारे फाइटर प्लेन्स हैं जो कि होवर कर रहे हैं। तो आई डोंट नो, बिकॉज ऑफ दैट ऑल्सो इट माइट हैपन। लेकिन अभी तक कुछ वैसा कॉन्फर्मेशन क्यों नहीं आया है लोगों के साइड। तो अगर फाइटर प्लेन है तो HAL जो है उससे तो कंफर्म करना चाहिए, बट अभी तक वैसा कोई कॉन्फर्मेशन नहीं आया है। HAL ने बोला कि ऐसा कुछ नहीं है, उनके साइड से कोई एक्टिविटी नहीं हुई है। फिर इंडियन एयरफोर्स, बट एट द सेम टाइम 2 तरह का न्यूज आ रहा है ना, सो लाइक एट विच चैनल वुड यू बिलीव? हाँ, वो भी है। सो दैट इज, सो अभी तक जैसा हम लोग इसी कंक्लूजन पे पहुंच रहे हैं कि अभी तक कुछ वैसा जो है वो कॉन्फर्मेशन नहीं आया है। हम लोग एक्चुअली ट्विटर वगैरह ये सब भी चेक कर रहे थे, गूगल वगैरह हम लोगों ने किया, वहां से हमें कोई कॉन्फर्मेशन नहीं मिला। तो हमने फिर ट्वीट करना स्टार्ट किया, और जो ट्विटर पे जो अभी जो बैंगलोर है, #बैंगलोर, वो अभी ट्रेंडिंग चल रहा है। और मैं आपको कुछ ट्वीट दिखाती हूँ, शायद ये थोड़ी एंटरटेनिंग होगी और आप लोगों को शायद ये अच्छा लगे।
क्योंकि लोग बहुत अजीब अजीब तरह का ट्वीट कर रहे हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला जो ट्वीट है वो 2 घंटे पहले का है और जो जिसने किया है एक बंदी है और उसने लिखा है कि दैट साउंड यू हर्ड डोंट वरी इट वाज जस्ट #2020 burping after eating up almost half of the year. So this is also funny. So we come to the next tweet. So next tweet उसने लिखा है अर्नब is that you in Bangalore. तो अर्नब इतने फेमस है, हो सकता है कि उनके आने से शायद ऐसा कुछ हो जाए, फट जाए शायद बैंगलोर। तो फिर तीसरे ट्वीट पे आते हैं। देयर आर मेनी पीपल जो कि ऐसा बोल रहे हैं कि बैंगलोर में अब एलियन आ गया है। तो यही सब सुनना बाकी रह गया था, और क्या हो सकता है। कोरोना एक फर्स्ट तो था ही, एक हेडेक। अभी दूसरा अब ये आ रहा है न्यूज कि एलियन आ गया है, क्योंकि किसी को कुछ पता ही नहीं चल रहा है कि आखिर हुआ क्या है बैंगलोर में। और एक बंदे ने बहुत ही अच्छा सा एक गिफ्ट डाला है, शायद आपको ये आप जब देख रहे हो स्क्रीन में आपको पता चलेगा। तो उसने लिखा है कि nobody know what happened in Bangalore and this is my theory. Aliens came to see IPL match and when they didn't see anyone playing, they got pissed off. And they bombed the stadium. And they bombed the stadium. Actually, ये स्टेडियम ही है, right? चिन्ना स्वामी के ऊपर से ये जा रहा है। Okay, nice. So this is really interesting. Moving on to next tweet. So next tweet is I think everyone is safe. और जो उन्होंने गिफ्ट डाला है, गिफ्ट नहीं एक्चुअली ये इमेज है और उसमें है राजकुमार का, ये मुझे लगता है तिरंगा मूवी का है। हाँ। सो बॉम्ब लेके घर। आज का दिन भाई बन गया, मतलब लिटरली आई नो पता नहीं क्या होने वाला है, दैट वी डोंट नो, लेकिन वी आर इंडियंस, वी मेक ह्यूमर इन ईच एंड एवरीथिंग। सो एक बंदी ने डाला है नाउ कैन वी टेक ऑन एलियन इन्वेजन टू बैंगलोर 2020 फॉरेस्ट फायर्स टिक अर्थक्वेक्स टिक, ये क्या प्रॉक्सिमिटी एस्टेरॉइड्स टिक कोरोना वायरस टिक टिक अब एलियन इन्वेजन टिक कर ही देते हैं। सो नेक्स्ट ट्वीट जो है बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग है, जैसा मैंने आपको जो टाइटल में भी आपने देखा होगा। तो ये जो बंदा है आई एम नॉट रियली श्योर ये कैडी मिनाटी का ऑफिशियल पेज है, ट्विटर पेज है या नहीं, बट जो पिक्चर है आई थिंक ये यूट्यूब में सेम पिक्चर है, उनकी डीपी जो है ये सेम है, कैडी मिनाटी की ही है। सो आई एम नॉट रियली श्योर, आप जाके चेक कर सकते हो इफ यू वांट। लेकिन उसने लिखा है इस बंदे ने पीपल कमिंग आउट ऑफ हाउसेज ड्यू टू दैट ब्लास्ट इन बैंगलोर, और किस ढंग से ये आ रहे हैं लोग, जस्ट लाइक यहाँ देख सकते हैं। इस ढंग से तो सिर्फ मैं ही आई हूँ बालकनी में। आई सॉ नोबडी रिएक्टेड, कोई भी बालकनी में नहीं था जब मैं बाहर आई हूँ, नोबडी वाज इन बालकनी, आई डोंट नो व्हाई, पीपल वर सो चिलिंग अराउंड इन देयर हाउस एंड दे वर सो Yeah, this is funny. Okay, so Rachel, right? Twitter handle is Rachel. yes, okay, so this is really funny. So इस बंदे ने लिखा है meanwhile in Bangalore did you hear some loud blast? I farted a while ago but didn't think it was that loud. Awkward conversations. Jadoo has come back to give us the vaccine. Oh, it might happen. It right? might happen. Ting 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 ting. It may be sonic bomb. काफी लोगों का मानना है सोनिक बूम है, bomb but है। not sure क्या। This is funny. Okay, so the next tweet is the source of mysterious loud boom heard in Bangalore is not aliens, earthquake or Mirage 2000. The unofficials have confirmed it's the collective sound of Bangaloreans beating their head against a wall after seeing dinosaur video of their IPL captain विराट कोहली। हाँ, एक्चुअली विराट कोहली का एक अभी आया है, एक वीडियो अभी आया है, मैं इंस्टा पे देख रही थी, अनुष्का शर्मा ने पोस्ट किया है। तो एक न्यूज ऐसा भी था, ये भी मैं स्क्रीनशॉट आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगी। सो इस न्यूज में था कि इट माइट हैपन बिकॉज ऑफ एयर मॉलिक्यूल ऑसिलेशन, अ चेंज इन विंड डायरेक्शन एंड रैपिड क्लाउड मूवमेंट। तो आप ये पूरा पढ़ लो जो भी आपको पढ़ना है, बट आई डोंट नो ये न्यूज फेक है जेन्युइन है, आई डोंट नो। सो द मोस्ट वियर्ड ट्वीट, आई कैन नॉट रीड इट, प्लीज आप लोग खुद पढ़ लेना। लेकिन ये आई डोंट नो ये कौन बना सकता है ऐसा ट्वीट, तो जो भी आप देख लो। हम इसका स्क्रीनशॉट डालते जाएंगे।
ठीक है, तो जैसा आप लोगों को मैंने दिखाया है कि लोग दे आर मेकिंग फन ऑफ इट, एंड क्योंकि वी आर इंडियंस, हम लोग कहीं ना कहीं जो भी चीजें होती है ना, पॉजिटिव नेगेटिव हर चीज में ह्यूमन निकाल ही लेते हैं। जो भी आगे का अपडेट आता है, जैसा अपडेट आता है, आई थिंक आप लोगों को तो पता चल ही जाएगा। सो स्टे ट्यून्ड फॉर दैट। अगर और मौका मिलेगा या कुछ अगर इन्फॉर्मेशन मिलता है, तो अगर आप लोग इस वीडियो को वायरल करते हो या इस वीडियो को आप बहुत ज्यादा से ज्यादा लोग अगर लाइक करते हैं, तो और अगर आप चाहते हैं कि मैं पार्ट 2 भी बनाऊं, तो प्लीज लेट अस नो इन कमेंट्स। वीडियो मैं यहीं एंड कर रही हूँ। अगर आपको ये थोड़ी भी एंटरटेनिंग लगती है, थोड़ा भी अच्छा लगता है, तो प्लीज लाइक आवर वीडियो एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, आप सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। सो सब्सक्राइब बिल्कुल करें हमारे चैनल को। अगर आप नए हैं तो प्लीज करें। अगर वीडियोस देख लिया है, नहीं सब्सक्राइब किया है, तो भी कर लीजिए। फिर मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो एंड कीप वॉचिंग माई वीडियो। थैंक यू सो मच।